है आपका अपने चैनल पर और हाजिर हूँ एक न्यू व्लॉग के साथ। तो आज हम आए हुए हैं नारनौल। तो हमें मिली है एक यहाँ पे अनोखी बावड़ी, जिसे तखत बावड़ी भी कहा जाता है। तो दिखाते हैं आपको। ये है, ये देखिए मिर्जा अलीज बोली नारनौल महेंद्रगढ़ 1556 में बनी हुई। देख सकते हैं। रोक के आप बावड़ी चल दिखाते हैं अंदर। ये देखिए अंदर आ चुके हैं हम। ये पुराने टाइम की बनी हुई, ये देख सकते हैं आप, पुराने टाइम की बनी हुई दरगाह। और ये अंदर बावड़ी, ये देखिए। लेके चलते हैं आपको अंदर। इसका सरकार का इसका काम चल रहा है अब, सरकार बना रही है अब दोबारा से इसको। ये देखिए ये भी नया तैयार किया गया। ये देखिए दिखाई दे रहा होगा आपको, ये देख सकते हैं आप। ये देखिए काम चालू हो गया सरकार के द्वारा, अब इस पर ध्यान दिया गया है। तब ये दोबारा तैयार हो रही है। पहले बिल्कुल इसको वो कर दिया था। ये देखिए पत्थर पुत्थर लग रहे हैं इसके। ये देखिए ये है वो बावड़ी, ये देख सकते हैं आप। ये एक और बनाया हुआ, ये है वो बावड़ी। ये देखिए देख सकते हैं आप। ये देखिए ये पानी भर गया पूरा नीचे तक। ये देखिए बावड़ी के अंदर देखिए काम चल रहा है अब इस बावड़ी का। ये देखिए यहाँ से नीचे जाने के लिए रास्ता है। ये देखिए ये देख सकते हैं आप, नीचे पानी पड़ा पड़ा है। और ये पहले इसलिए बंद कर दी गई थी कि बीच में इसमें बहुत ज़्यादा, जब नवाब और हिंदू और मुसलमानों का जब युद्ध है, जब हम कई लड़ाई मची थी, तब इसमें कई बंदों को मार के डाल दिया गया था इस बावड़ी में। ये देखिए यही बावड़ी है वो, हिंदू और मुस्लिम लड़ाई हुई थी। ये देखिए ये देख सकते हैं आप। उसके बाद ही सरकार ने इसको बंद कर दिया था पूरी तरह से। और अब इसको फिर दोबारा सरकार ने, केंद्र सरकार ने इसका ध्यान दिया गया है। ये देख सकते हैं आप। ये नीचे तक थी, ये पानी बढ़ने की वजह से वो हो गया। अभी पानी का स्रोत ऊपर आ गया ना, चुहा। ये देख सकते हैं आप ऊपर। ये देखिए ये भी नीचे जाने के लिए रास्ता है। ये देख सकते हैं। ये देखिए नीचे जाने के लिए रास्ता है, आराम से भाई संभल के। ये देख सकते हैं पूरी तरह नीचे जा सकते हैं। ये देखिए ये देख सकते हैं आप। ये देखिए हम नीचे आ गए और ये देख सकते हैं बावड़ी को। ये देख सकते हैं। ये देखिए पूरी तरह से पानी से भरी हुई बावड़ी है। ये देख सकते हैं संभाल के। ये देखिए पत्थरों से बनाई हुई वो बावड़ी उस टाइम की। ये देख सकते, ये देखिए बहुत ही ख़त्म हो चुकी थी। अब केंद्र सरकार ने इस पर ध्यान दिया है, दोबारा बनने की तैयारी होने लगी है। ये देखिए बीच में बिल्कुल बंद कर दी गई थी। ये देख सकते हैं आप, कितना सुंदर नज़ारा है। ये देखिए देख सकते हैं आप। ये है वो बावड़ी जिसमें हिंदू और मुस्लिम के टाइम पे, लड़ाई के टाइम में वो कर दिया गया था। ये देख सकते हैं आप। ये देखिए देख सकते हैं। अब लेके चलते हैं आपको ऊपर की तरफ। ये देखिए ऊपर के लिए रास्ता बना हुआ है, नीचे तो पानी पानी है। ये ऊपर के लिए रास्ता बना गया है। बिल्कुल खड़ी पैड़ी होती है पुराने टाइम की, तो आराम से चलेंगे हम। बिल्कुल आराम से आइए भाई, गिरना चाहिए। बिल्कुल छोटी छोटी पैड़ी हैं 4 इंच की। ये देख सकते हैं आप ऊपर का ही हाल। ये देख सकते हैं आप। नीचे बावड़ी ऊपर है। देखिए ये देख सकते हैं आप। यहाँ से नीचे जाने का रास्ता है। और ये देखिए ऊपर बैठ के बावड़ी देख सकते हैं आप चारों तरफ से गाइस। ये देखिए ये है वो अनोखी बावड़ी जिसका सरकार पे अब ध्यान दिया गया है। हिंदू मुस्लिम लड़ाई के अंदर इसमें बहुत ही लाशें थी, तो सरकार ने इसे बंद कर दिया गया था। ये देखिए व्लॉग हो गया हमारा पूरा। तो आपको ये बावड़ी कैसी लगी तो आप लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, सब्सक्राइब करके हमारा हौसला बढ़ा सकते हैं, ताकि हम अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहें। और अब हम निकल रहे हैं इससे बावड़ी से बाहर। ये देखिए
निकल चुके अंदर से। और ये देखिए पूरी तरह से पानी का रास्ता, उसका काम चल रहा है। थोड़े दिन बाद के वो पर्यटन स्थल बना दिया जाएगा और यहाँ पे आने जाना मना नहीं है, कोई भी आ सकता है। आपको डिस्क्रिप्शन में इसका वो मिल जाएगा पता, तो आप आ सकते हैं। तो देख सकते हैं आप ये बावड़ी, खूनी बावड़ी।